दोस्तों नमस्कार। आज मैं एक प्रश्न लेकर के आई हूं आपके पास कि कुकर खांसी, जिसको हम कहते हैं हुपिंग कफ, की खोज सबसे पहले पहले किसने की थी और उसके टीके की खोज, कुकर खांसी के टीके की खोज किसने की थी? बताओ, किसी को मालूम है? कुकर खांसी के टीके की खोज की थी जूल्स बॉर्डेट ने और ऑक्टेव गेंगुए 1906 ईस्वी में। क्या नाम था? जूल्स बॉर्डेट और ऑक्टेव गेंगुए। इन्होंने सेरोलॉजी और टीका का विकास किया था। और ये फैलता कैसे है? ये फैलता है बॉर्डेटेला परट्यूसिस से और बॉर्डेटेला पैरा परट्यूसिस से। हुपिंग कफ कैसे फैलता है? बॉर्डेटेला परट्यूसिस और बॉर्डेटेला पैरा परट्यूसिस से, और यही काली खांसी पैदा करता है। आगे चल करके इसमें डीपीटी का टीका आने से काफ़ी इसमें राहत मिली लोगों को। तो वीडियो अच्छी लगी। अब अगले वीडियो में आते नवीन जानकारी के साथ।